पूरी क्लास में राधिका नाम की लड़की पढ़ाई में सबसे कमजोर थी और हर बार परीक्षा में फेल हो जाती थी। एक दिन टीचर ने राधिका से कहा, राधिका तुम कभी भी पढ़ाई पर ध्यान नहीं देती, हमेशा परीक्षा में फेल हो जाती हो। अगर इस बार भी तुम फेल हुई तो मैं तुम्हें स्कूल से निकाल दूंगा। तभी मानव खड़ा हुआ और टीचर से बोला, सर आप चिंता मत करिए, मैं इस बार राधिका को फेल नहीं होने दूंगा, मैं खुद उसे परीक्षा की तैयारी करवाऊंगा। टीचर ने मानव से कहा, मानव तुम क्लास के सबसे होशियार छात्र हो और हर बार फर्स्ट आते हो। अगर तुम राधिका की पढ़ाई में मदद करोगे तो यकीनन इस बार वह परीक्षा में पास हो जाएगी। मानव ने राधिका की पढ़ाई में मदद करना शुरू कर दिया। दोनों स्कूल में हमेशा साथ रहने लगे और उनके बीच अच्छी दोस्ती हो गई। दोनों ने परीक्षा अच्छे से दी। टीचर को पूरा यकीन था कि राधिका मानव के साथ रहने की वजह से इस बार जरूर पास हो जाएगी। पर रिजल्ट जानने से पहले कल आपको किसी से पैसे मिलेंगे। अगर आप 3 सेकंड में वीडियो को लाइक और हमें फॉलो कर लिया तो 3, 2, 1, go! अब ध्यान से सुनो। रिजल्ट आया तो राधिका परीक्षा में फेल हो गई और क्लास का सबसे होशियार छात्र मानव भी राधिका के साथ रहने की वजह से फेल हो गया था। समझ रहे हो?